धन वाहिगुरु जी। एक ओंकार सतगुर प्रसाद राग मारू बाणी श्री कबीर जियो की अंडिया कवन कुमत तुम लागे बूढ़ोगे परवार सकल स्यों राम न जपो अपागे पंडिया कवन कुमत तुम लागे बूढ़ोगे परवार सकल स्यों राम न जपो अपागे रहा वेद पुराण पढ़ेगा क्या गुण खर चंदन जस पारा राम नाम की गत नहीं जानी कैसे उतरस पारा जी बदो सो धर्म कर थापो अधर्म कहो किस पाई आपस को मुनिवर कर थापो का कहो कहो कसाई मन के अंधे आप न बुझो काहे बुझावो पाई माया कारण विद्या बेचो जन्म अबिरथा जाय नारद बचन व्यास कहत है सुख को पूछो जाई कह कबीर राम राम जंपो नाहीं ता बुढ़े पाई। परम सत्कार योग गरीब नवाज धन धन गुरु ग्रंथ साहब सच्चे पातशाह महाराज जी दे सजे हुए पावन दरबार दियां हाजरियां भर रहे गुरु सवारे सत संगी जनों अकाल पुरख जी ने अपार कृपा कीती है गुरु दरबार विच बैठ के गुरु सवारियां पासों सतगुरां दी अमृतमई पावन बाणी दे कीर्तन बड़े ही प्यार सत्कार एकाग्रता नाल आप सरबत संगत ने श्रवण कीते हन। आओ जिथे आप जी ने कीर्तन राही गुरु शब्द नाल सांझ बनाई है कुछ समय लई महाराज दी पावन बाणी दी विचार नाल अपनियां बिरतियां नूं एकागर करिए। गुरमत विचारां दी आरंभता करन तो पहला सारी संगत धन धन गुरु गोबिंद सिंह साहब महाराज जी दी बख्शिश कीती होई फतेह बड़े प्यार सत्कार सहित सांझी करो। सारे आखो जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। धन गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी की पावन बाणी चों राग मारू दे विचों भगत कबीर जी का उचारण किया होया पावन शब्द दास ने पढ़द्या होया आप सरबत संगत नाल सांझा किया है। भगत कबीर जी संबोधन होए हन वैसे तो गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी विच सतगुरां ने कह नानक सुनो संतो सत संगियां नूं संबोधन किया है किते अपने आप नूं मन नूं संबोधन किया है ए मन मेरिया तू सदा रहो हर नाले किते समुची लोकाई नूं संबोधन हुंदिया सुनो लोका मैं प्रेम रस पाया लोकां नूं संबोधन होए ए शब्द वरत्या किते भाई रे राम कहो चित लाए भाई कह के संबोधन किया
ਕਿਤੇ ਮਾਈ ਕਹਿ ਕੇ ਮਾਈ ਚਰਨ ਗੁਰ ਮੀਠੇ ਤੇ ਕਿਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਧਰਮ ਆਗੂ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਹੋਏ ਜਿਵੇਂ ਜੋਗੀ ਨੂੰ ਜੋਗੀ ਵੀ ਧਰਮ ਆਗੂ ਹੈ ਕਾਜ਼ੀ ਨੂੰ ਕਾਜ਼ੀ ਤੈ ਕਵਨ ਕਤੇਬ ਬਖਾਨੀ ਕਾਜ਼ੀ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਹੋਏ ਕਿਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਹੋਏ ਕਿਤੇ ਮੁੱਲਾ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਹੋਏ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸ਼ਬਦ ਕਿਸੇ ਉਦਾਸੀ ਸੰਨਿਆਸੀ ਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਸੰਬੋਧਨ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਕਿਤੇ ਸੂਰਮੇ ਨੂੰ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਜਦੋਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਐਸੇ ਵਰਤਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਹੋ ਕੇ ਸੁਣਾ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਉਚੇਚੀ ਗੱਲ ਦੱਸਣੀ ਹੋਵੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਈ ਵਾਰ ਉਚੇਚੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਆਪਣੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਨ ਜਿਵੇਂ ਕਾਜ਼ੀ ਮੁੱਲਾ ਜੋਗੀ ਸੰਨਿਆਸੀ ਉਦਾਸੀ ਪੰਡਿਤ ਇਹ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉਚੇਚੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸੰਬੋਧਨ ਹੋ ਕੇ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਦੇ ਆਇਆ ਉਚੇਚੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸੰਬੋਧਨ ਹੋਏ ਭਾਵ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਜਦੋਂ ਪੰਡਿਤ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਣਗੇ ਜਦੋਂ ਕਾਜ਼ੀ ਵਰਤਣਗੇ ਮੁੱਲਾ ਵਰਤਣਗੇ ਉਦਾਸੀ ਵਰਤਣਗੇ ਸੰਨਿਆਸੀ ਭਾਵ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਧਾਰਮਿਕ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੰਬੋਧਨ ਹੋ ਰਹੇ ਹਨ ਪਰ ਇੱਕ ਖਿਆਲ ਹੋਰ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਧਾਰਮਿਕ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਧਾਰਮਿਕ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਵੱਖਰੀ ਬਾਤ ਹੈ ਵੀ ਕੋਈ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਧਰਮ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਖਾਸ ਡਿਊਟੀ ਨਿਭਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਿਭਾ ਰਿਹਾ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵੱਖਰੇ ਤੌਰ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਧਰਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸੁਣਦਾ ਧਰਮ ਦੇ ਕੰਮ ਨਿਭਾਉਂਦਾ ਹੈ ਪਰ ਸਾਰੇ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਧਰਮ ਕਮਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਵੀ ਸਾਡਾ ਸੰਬੰਧ ਧਰਮ ਨਾਲ ਹੈ ਅਸੀਂ ਧਰਮ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਧਰਮ ਨੂੰ ਜਿਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਧਰਮ ਕਰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਦਾਨ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਪੂਜਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀਏ ਵੀ ਤੂੰ ਆਹ ਕੰਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਤੇ ਜੇ ਉਹ ਖਿੱਚ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹ ਪਤਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡਾ ਧਾਰਮਿਕ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਧਾਰਮਿਕ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਵਾਲਿਓ ਇਹਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇਹ ਜਦੋਂ ਸ਼ਬਦ ਭਾਵੇਂ ਕਾਜ਼ੀ ਵਰਤੇ ਮੁੱਲਾ ਵਰਤੇ ਪੰਡਿਤ ਵਰਤੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਸਾਡਾ ਸੰਬੰਧ ਧਰਮ ਨਾਲ ਹੈ ਅਸੀਂ ਧਰਮ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਧਰਮ ਨੂੰ ਕਮਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਕਿਹਾ ਸ਼ਬਦ ਭਾਵੇਂ ਪੰਡਿਤ ਵਰਤਿਆ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਕਾਜ਼ੀ ਵਰਤਿਆ ਹੋਵੇ ਪਰ ਗੱਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਇੱਕ ਨੁਕਤਾ ਹੋਰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਪ੍ਰਥਾਏ ਸਾਖੀ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਬੋਲਦੇ ਸਾਂਝੀ ਸਗਲ ਜਹਾਨ ਹੈ ਮੰਨ ਲਓ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਿਸੇ ਜੋਗੀ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿਤੇ ਕਾਜ਼ੀ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜੋ ਕਿਹਾ ਉਹ ਇਕੱਲਾ ਜੋਗੀ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਇਕੱਲੇ ਕਾਜ਼ੀ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਉਹਦਾ ਸੰਬੰਧ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਹੁਣ ਮੈਂ ਉਦਾਹਰਣ ਦੇਵਾਂ ਵੀ 10 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਹੋਵੇ ਜਦੋਂ ਪੁਰਾਤਨ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਸ਼ਾਸਤਰਾਂ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਹੈ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਜਨੇਊ ਦੀ ਰਸਮ ਵੇਲੇ ਨਾ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਦੀ ਉਮਰ ਖੱਤਰੀ ਦੀ ਉਮਰ ਤੇ ਵੈਸ਼ ਦੀ ਉਮਰ ਵੱਖ ਵੱਖ ਲਿਖੀ ਹੈ ਸ਼ਾਸਤਰਾਂ 'ਚ ਤਿੰਨਾਂ ਨੂੰ ਜਨੇਊ ਵੀ ਵੱਖ ਵੱਖ ਲਿਖਿਆ ਖੱਤਰੀ ਨੂੰ ਸਣ ਦਾ ਉਹ ਮੇਢੇ ਦੀ ਉੱਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਜਨੇਊ ਪਾਇਆ ਜਾਣਾ ਉਹ ਕਪਾਹ ਦਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਖੱਤਰੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮੇਢੇ ਦੀ ਉੱਨ ਦਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵੈਸ਼ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਣ ਦਾ ਜਨੇਊ ਤੇ ਸ਼ੂਦਰ ਜਨੇਊ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦਾ ਨਾ ਔਰਤ ਪਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੱਖਰੀ ਵੱਖਰੀ ਰੁੱਤ ਮਿਤੀ ਹੈ ਮਿਥੀ ਹੋਈ ਹੈ ਬਸੰਤ ਰੁੱਤ ਵਿੱਚ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਨੂੰ ਜਨੇਊ ਪਾਇਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਸਰਦ ਰੁੱਤ ਵਿੱਚ ਖੱਤਰੀ ਨੂੰ ਪਾਇਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤੇ ਪਤਝੜ ਦੇ ਮੌਸਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਸ਼ ਨੂੰ ਪਾਇਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਜਨੇਊ ਪਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿੰਨ ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਅਣਗਿਣਤ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਅਧਿਕਾਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਪੁਜਾਰੀ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵੰਡ ਪਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਜਨੇਊ ਪਾਇਆ ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਸਾਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਸ਼ਰੀਕੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਲੋਕ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਬੱਚੇ ਦਾ ਧਮਾਣ ਕਰਦੇ ਸਨ ਲੋਕ ਦਸਤਾਰਬੰਦੀ ਕਰਦੇ ਸਨ ਹੁਣ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਝੰਝਟ ਅਸੀਂ ਮੁਕਾਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਇੱਕ ਸਿਸਟਮ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੱਚਾ ਦਸਤਾਰ ਬੰਨਣ ਦੇ ਯੋਗ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਮਹੱਤਤਾ ਹੈ ਦਸਤਾਰ ਤੇ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਤੇਰੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਰਸਮ ਬਣਾ ਲਿਆ ਸਾਡੇ ਵਾਲੇ ਹੁਣ ਇਹ ਰਸਮਾਂ ਇੰਨੀਆਂ ਖਰਚੀਲੀਆਂ ਅਸਾਂ ਕਰ ਲਈਆਂ ਵੀ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਦਸਤਾਰਬੰਦੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਨਾਨਕਿਆਂ ਦਾ ਘਾਣ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਿੰਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਦੋਹਤਾ ਪੱਗ ਬੰਨੇਗਾ
चिंता उन्होंने ये नहीं भी पग बनेगा, चिंता तो यह है भी यदि पग सू 50-60 हज़ार रुपये च पैंती है, यह चिंता है। हर एक रस्म जी है ना साड़ी उहदे विच असी कमाई करते हैं, रस्मों चो कमाई करते हैं लोग, इस करके साड़ी हर एक चीज जी असल तत् जो पिछे रह गया, वाधू घाटू गल् अगे आके खलो गई ने। कोई पुरानी चढ़ाई कर जाए पिंडा दे विच हुंदा सी, अज भी चलता है, तां वी इन्ना खर्चा किया जाता भी एक तो पहला उन्हों का कोई साथी विछड़ गया है, मगर वाले भी अद्धे मरण वाले हो जाते हैं, इन्ना करजा उन्हां सिर चढ़ जाता है। व्याह आनंद कारज की रस्म है, आनंद कारज की मर्यादा नूं भी असां महज एक लोक विखावा बना लिया, वाधू वाजे गाजे वजा के पैसा खर्च के करजाई हो के मेहनत की कमाई असीं 2 दिनों के विच रोड़ दित्ती। यह साड़ी अवस्था जिहड़ी अगों पिछों असीं ठगिया मारदे भी साडा घर भर जाए, जदों रस्मां निभाउणे इन्ना खर्चा कर दिंदे आ उदों कोई नहीं वेखदा भी कि इह किहदे काम आ रहा, इन्ना कीता होया खर्चा, इन्ना पैसा जिहड़ा असीं अजाई गवा रहे किसी के लेखे नहीं, ना धी दे ना पुत्तर दे ना रिश्तेदार दे। हुण इह सोचण वालियां बातां हन, पर लोक कहणगे जी नहीं इह तां लोक लाज नक नबूझ हुंदा है, चोरी भी नक नबूझ करके बंदा करी जांदा है, ठगियां भी मारी जांदा है, बेईमानियां करी जांदा है, भरावां नूं लुटी जांदा है, रिश्वतां लई जांदा है, इह भी कम करी जांदा है, ते उस कमाई नूं फिर रोड़ दा भी अजाई है, इह मनुख दा सुभाव बन गया है। उन्हां समें दे अंदर इह रस्म हुंदी सी, सारे रिश्तेदार शरीके भाईचारे के लोग इकट्ठे होंगे, एक विआह वर्गा माहौल हुंदा सी घर दे अंदर। जदों गुरु नानक महाराज नूं जनेऊ पाया जाणा सी तदों तां फिर होर भी ज़्यादा माहौल बड़ा सरगर्म होवेगा, क्योंकि गुरु नानक महाराज के पिता जी पटवारी सन, राय गुलाब के अधीन नौकरी करते सन, पटवारी अमीर भी सी, समाजिक तौर के उत्ते रुतबा भी चंगा सी, दौलत भी सी, माण सत्कार पढ़ाई लिखाई करके भी बेअंत बनिया होया, राय गुलार वर्गे अमीर आदमी के नेड़े रहन करके भी गल लोगों के अंदर ज़्यादा प्रभावशाली बनी हुई सी। पर सब तो वड्डी बात यह है कि धन गुरु नानक महाराज सच्चे पातशाह बड़े होनहार ने, गरीब नवाज महाराज नूं जदों जनेऊ पाया जाना है तो महाराज ने उस वेले पंडित का गुट फड़ लिया, हाथ फड़ लिया, आखिया पंडित जी ये की कर रहे हो, ये तरीका है ना महाराज का, सुन ये गल पहलों भी कह सकते सन, मगरों भी कही जा सकती सी भी ये क्यों पाया, पर नहीं उस वेले बाकी सारे का ध्यान, क्योंकि जनेऊ जिन्हों पाया जाना सारा का ध्यान उहदे उत्ते है, इहनूं जनेऊ पाया जाण लग, इस रस्म वास्ते तो सारे इकट्ठे होए ने, उदों ही सारे ध्यान उस पासे जरूरी देणगे। कहण लग्या बेटा इह जनेऊ पाया जाण लग्या है, क्यों पाउणा है, इहनूं पा के कहिंदा धर्मी बन जाईदा, जे इहनूं पा के धर्मी बन जाईदा तां लोक चोरियां करदे ने, ठगियां मारदे ने, बेईमानियां करदे ने, गुनाह करदे ने, जनेऊ पा के की उह धर्मी बंदे दे जीवन दा हिस्सा है, लख चोरियां लख जारियां लख कूड़ियां लख गाल लख ठगियां पहनामियां रात दिन स जी नाल, दिन रात आ कुछ साढ़े नाल साढ़े मन नूं लगा होया ये चस्का, तुसी कहिंदे आ धागा पा लिया ते धर्मी हो गए, जे इहनूं पा के धर्मी हो जाईदा ते तुसी दसो जनेऊ पा के भी जिहड़ा चोरी करदा ठगी मारदा गालां कढ़दा बेईमानी करदा पहनामियां करदा मंदा किरदार फंडाउंदा है उल्टे सीधे कर्म करदा समाज विच उहनूं फिर किहड़े खाते रखदे, तुसी तां कहिंदे इहनूं पा के धर्मी हो जाईदा। हुण जे मेरे वर्गा बंदा ख्याल करना कि कृपान पा के भी जे ये सोचता है भी हुण मैनूं कमाई की गुरबाणी नूं कमाउण की बाणी नूं पढ़न की बाणी नूं जीवन च फंडाउण की लोड़ नहीं रह गई, तां फिर उह भी उत्थे ही खड़ा है, उह भी उत्थे ही खड़ा है। हुण जे मैं कृपान पा के बेईमानियां करा ठगियां मारा लोगों नूं लुट लवां फिर गुरु नानक महाराज का यह वचन मेरे ते लागू नहीं हुंदा भी अपने मन नूं तां किसे पासे लिया, कला तन नूं शिंगार लैण वाली गल नहीं बनती। धन गुरु ग्रंथ साहिब महाराज सच्चे पातशाह जी की पावन बाणी विच की लिखिया है, हजूर आखदे ने ओ वेस भाव एक हुंदा बाहर दा तन दा वेस, तन दा वेस बंदा धारण करके अपने आप नूं इह जताउंदा है भी मैं धर्मी हो गया, जोगी जताउंदा सी कन्नां च मुंदरा पा के हाथ विच डंडा ते कमंडल फड़ के तन दे उत्ते भगवें रंग के कपड़े पा के
ਉਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜੋਗ ਨਾ ਭਗਵੀ ਕਪੜੀ, ਜੋਗ ਨਾ ਮਿਲੇ ਵੇਸ। ਜੋਗ ਦਾ ਅਰਥ ਕੀ ਹੈ? ਮਿਲਾਪ, ਰੱਬ ਨਾਲ ਮਿਲਾਪ, ਸਾਂਝ ਬਣਦੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੇ ਤੂੰ ਸੋਚਦਾ ਨਾ ਵੀ ਕੱਲਾ ਕੱਪੜਿਆਂ ਦਾ ਰੰਗ ਬਦਲ ਕੇ ਤੇਰਾ ਮਿਲਾਪ ਹੋ ਜਾਣਾ ਰੱਬ ਨਾਲ, ਤਾਂ ਤੂੰ ਗਲਤ ਸੋਚਦਾ। ਤੇਰੇ ਇਸ ਰੰਗ ਬਿਰੰਗੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਨਾਲ ਰੱਬ ਦੇ ਮਿਲਾਪ ਦਾ ਕੀ ਸੰਬੰਧ ਹੈ? ਇਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਚਿੱਟੇ ਵੀ ਪਹਿਨੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਨੀਲੇ ਵੀ ਪਹਿਨੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਜੋਗ ਨਾ ਮੈਲੇ ਵੇਸ, ਤੂੰ ਮੈਲੇ ਪਚੀਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਤਿਆਗੀ ਸਦਾਉਂਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਬਹੁਤ ਉੱਚਾ ਉੱਠ ਖਲੋਤਾ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ? ਜੇ ਤੂੰ ਕੱਪੜੇ ਧੋ ਕੇ ਪਾ ਲਏਗਾ ਤਾਂ ਕਿਹੜਾ ਗੁਨਾਹ ਹੋ ਚੱਲਿਆ, ਰੱਬ ਰੁੱਸ ਚੱਲਿਆ ਤੇਰੇ ਨਾਲ? ਇਹ ਭਰਮ ਹੈ ਨਾ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਮਨ ਅੰਦਰ ਕਿ ਜੇ ਮੈਂ ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ ਚੱਲ ਕੇ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਰੱਬ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਰੱਬ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ। ਭਲਾ ਰੱਬ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਨੰਗੇ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਣ ਕਰਕੇ ਕਿਉਂ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਵੇਗੀ? ਅਸੀਂ ਬਾਣੀ ਚੋਂ ਇੱਕ ਵਚਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਪਿਤਾ, ਤੂੰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮਾਤਾ, ਭਾਵ ਮੇਰਾ ਪਿਤਾ ਵੀ ਤੂੰ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਮਾਤਾ ਵੀ ਤੂੰ ਹੈ। ਹੁਣ ਖਿਆਲ ਕਰਿਓ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਹੋਵਾਂਗੇ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ ਬਾਹਰ ਫਿਰਦੇ ਹੋਣ, ਤੁਸੀਂ ਫਿਰਦੇ ਹੋਵੋਗੇ? ਤੁਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਹੋਵੋਗੇ? ਨਹੀਂ ਹੋਵੋਗੇ ਨਾ। ਇਹਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਵੀ ਜੇ ਰੱਬ ਮਾਂ ਹੈ, ਪਿਓ ਹੈ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸਾਡੇ ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ ਫਿਰਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਖਾਸ ਖੁਸ਼ੀ ਦਿਲਚਸਪੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਬਾਪ ਆਪ ਆਖੇ ਵੀ ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ ਤੁਰੇਗਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ, ਮੇਰੀ ਧੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸ ਕਿਸ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ? ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਵੀ ਪੁੱਤਰ ਜਾਂ ਧੀ ਨਾਲ ਇਸ ਕਰਕੇ ਪਿਆਰ ਥੋੜੀ ਕਰਨਾ ਵੀ ਉਹਨੇ ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ ਤੁਰੇ ਤਾਂ ਮਾਂ ਨੂੰ ਧੀ ਜਾਂ ਪੁੱਤਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ, ਬਾਪ ਨੂੰ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਜੋ ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ ਤੁਰੇ ਤਾਂ? ਕੀ ਰੱਬ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਕੇ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਵੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਨੰਗੇ ਹੋ ਜਾਈਏ ਪੈਰੋਂ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ, ਜੇ ਜੋੜਾ ਪਾ ਕੇ ਆ ਜਾਈਏ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸਰੂਪ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ? ਸੋਚਣਾ ਜ਼ਰਾ। ਪੰਥਕ ਸਿੱਖ ਰਹਿਤ ਮਰਿਆਦਾ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਵਿਚਾਰ ਲਿਖੀ ਹੈ। ਇਹੋ ਹੀ ਸਾਡੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਮਰਿਆਦਾ ਸਾਨੂੰ ਪਚਦੀ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੈ। ਕਸੂਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਹਾਜ਼ਮਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਬੜਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਮੁਹੱਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ ਦੁੱਧ ਪਾਉਣ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲੋਕ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਪੂਰੇ ਪੈਸੇ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਸਨ, ਦੁੱਧ ਵੀ ਖਰੀਦਦੇ ਸਨ। ਅਚਾਨਕ ਉਹਨੂੰ ਕਿਧਰੇ ਜਾਣਾ ਪੈ ਗਿਆ, ਉਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਨਵਾਂ ਆਦਮੀ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਉਸਨੇ ਸਾਰੇ ਮੁਹੱਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਦੁੱਧ ਵੰਡਿਆ ਉਸ ਦੋਧੀ ਨੇ, ਅਤੇ ਅੱਧਿਓ ਜ਼ਿਆਦੇ ਮੁਹੱਲੇ ਦੇ ਲੋਕ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਏ। ਗੱਲ ਤੁਰਦੀ ਤੁਰਦੀ ਪੰਚਾਇਤ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚ ਗਈ, ਜਿਹੜੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਮੋਹਤਬਾਰ ਸਨ। ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਦੋਸ਼ ਇਹ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਦੁੱਧ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਦੋਧੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਦੁੱਧ 'ਚ ਮਿਲਾਵਟ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਸੌਵਾਂ ਖਾਵੇ ਰੱਬ ਦੀਆਂ, ਉਹ ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਹਰਜਾਨਾ ਭਰਾਉਣਾ ਭਰਾ ਲਓ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਬੂੰਦ ਵੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਦੁੱਧ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦਾ, ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਧ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਅਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਪਿਓਰ ਖਾਲਸ ਦੁੱਧ ਜਿਵੇਂ ਚੋਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ, ਮਿਲਾਵਟ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰਾ ਦੁੱਧ ਹੈ, ਨਾ ਇਹਦੇ 'ਚ ਮਿਲਾਵਟ ਹੈ, ਨਾ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਗੰਦਗੀ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਫ਼ ਦੁੱਧ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਪਿਓਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਕੇ ਜਾਣਾ ਪੂਰੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ। ਦੋਵਾਂ ਧਿਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਗਈ, ਮੁਹੱਲੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਵੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਦੋਸ਼ ਇਹ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਧ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਇਹਦਾ ਦੁੱਧ ਪੀਣ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਏ, ਮਿਲਾਵਟ ਕਰਦਾ, ਇਹ ਕੁਝ ਪਾਉਂਦਾ ਦੁੱਧ ਵਿੱਚ, ਕੋਈ ਜ਼ਹਿਰੀਲੀ ਚੀਜ਼ ਪਾਉਂਦਾ ਜਾਂ ਇਹ ਸਾਫ਼ ਭਾਂਡਿਆਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਪੇਟ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਕਾਰਨ ਹੈ? ਉਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਲਿਆਂਦਾ ਹੋਇਆ ਦੁੱਧ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਲਓ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਮਿਲਾਵਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਪਿਓਰ ਦੁੱਧ ਹੈ। ਹੁਣ ਨਿਰਣਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਦੁੱਧ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰਾ ਸੀ। ਕਿਸੇ ਸਿਆਣੇ ਨੇ ਆਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਦੁੱਧ ਪਾਉਣ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਘਰੋਂ ਦੁੱਧ ਮੰਗਾ ਕੇ ਉਹ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰੋ। ਹੁਣ ਉਹ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਫੈਟ ਕੱਢੀ ਗਈ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਦੁੱਧ ਪਾਉਣ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਅੱਧਾ ਪਾਣੀ ਅਤੇ ਅੱਧਾ ਦੁੱਧ, ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਆਉਣ ਲੱਗਿਆ ਉਹ ਪਿਓਰ ਦੁੱਧ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ। ਨਤੀਜਾ ਇਹ ਨਿਕਲਿਆ ਵੀ ਉਹ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਗਿੱਜ ਗਏ ਸਨ ਮਿਲਾਵਟ ਵਾਲਾ ਪਾਣੀ ਵਾਲਾ ਦੁੱਧ ਪੀਣ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਅਸਲੀ ਦੁੱਧ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਦੋਸ਼ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਹਾਜ਼ਮਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਸੀ, ਖਾਲਸ ਪਿਓਰ ਦੁੱਧ ਪੀਤਾ ਨਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਰੀਰ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਏ, ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਏ, ਪੇਟ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ।
ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਗੁੱਸਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੱਢਿਆ ਜਿਹੜਾ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਦੁੱਧ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕੱਢਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਮਿਲਾਵਟ ਕਰਕੇ ਲਿਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਸਰੀਰ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਬਣੀ ਹੋਈ ਸੀ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਐਡਜਸਟਮੈਂਟ ਹੋ ਗਈ ਸਰੀਰ ਦੀ ਵੀ ਮਿਲਾਵਟ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਖਾਂਦਾ। ਅੱਜ ਸ਼ੁੱਧ ਮਿਲਣੀ ਚੀਜ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਅਚਾਨਕ ਪੇਟ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਾਰਾ ਮੁਹੱਲਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਗਲਤੀ ਕਿਹਦੀ ਕੱਢੀ ਗਈ? ਅਣਜਾਣ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਗਲਤੀ ਕੱਢੇਗਾ ਕਿਹਦੀ ਕੱਢੇਗਾ? ਚੰਗਾ ਸਮਾਨ ਵੇਚਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਗਲਤੀ ਕੱਢੇਗਾ। ਧਿਆਨ ਦਿਓ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਨਾ ਧਰਮ ਦੇ ਪੁਜਾਰੀ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾਵਟ ਦੇ ਕੇ ਇੰਨੀ ਮਿਲਾਵਟ ਖਵਾਈ ਕਿ ਧਰਮ ਦੀ ਸੱਚਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਵਿੱਚੋਂ ਗਾਇਬ ਹੀ ਹੋ ਗਈ। ਇਉਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ 100 ਚੋਂ 1% ਧਰਮ ਤੇ 99% ਮਿਲਾਵਟ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਕਬੀਰ ਵਰਗਾ, ਭਗਤ ਰਵਿਦਾਸ ਜੀ ਵਰਗਾ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਹੀ ਗੱਲ ਦੱਸਦਾ ਤੇ ਲੋਕ ਉਹਨੂੰ ਬੌਰਾ, ਪਾਗਲ, ਝੱਲਾ ਇਹ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਕਹਿਣਾ ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਉਹਦੇ ਲਈ ਵਰਤਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸਨ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਬੇਈਮਾਨੀ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਵਰਤੇ ਕਿਹਦੇ ਲਈ? ਕਿੰਨੇ ਪੰਡਤਾਂ ਨੂੰ, ਕਿੰਨੇ ਕਾਜ਼ੀਆਂ ਨੂੰ, ਕਿੰਨੇ ਜੋਤਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ, ਕਿੰਨੇ ਉਦਾਸੀਆਂ ਤੇ ਸੰਨਿਆਸੀਆਂ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਭੂਤਨਾਮੇ ਤਾਂ ਲਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਆਖਿਆ। ਭਲਾ ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਮਿਲਾਵਟ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਕੁਝ ਘਟਾਇਆ ਨਾ ਵਧਾਇਆ। ਤਾਂ ਹੀ ਉਹ ਬਾਣੀ ਚ ਆਖਿਆ ਨਾ, ਸੱਚ ਕੀ ਬਾਣੀ ਨਾਨਕ ਆਖੈ, ਸੱਚ ਸੁਣਾਏ ਸੀ ਸੱਚ ਕੀ ਬੇਲਾ। ਸੱਚ ਸੁਣਨ ਦਾ, ਸੁਣਾਉਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਸੱਚ ਦੀ ਬਾਣੀ ਹੈ, ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗੀ ਲੱਗੇ ਚਾਹੇ ਨਾ ਲੱਗੇ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਵੀ ਸੱਚ ਦੀ ਬਾਣੀ ਹੈ, ਸੱਚ ਹੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਸੱਚ ਸੁਣਾਉਣ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਂ ਸੀ ਉਸ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਨੂੰ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਸੱਚ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਜੇ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਵੀ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕੱਢੀਆਂ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ, ਦੌਲਤ ਦਾ ਝਗੜਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਤੱਤੀ ਤਵੀ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਕਸਰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹੋ, ਧਰਮੀ ਬੰਦੇ ਸੂਲੀਆਂ ਤੇ ਚੜ੍ਹੇ, ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਾਉਣੇ ਪਏ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਪਵਿੱਤਰ ਜੀਵਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ। ਇਹ ਸਜਾਵਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਅਣਗਿਣਤ ਬੇਗੁਨਾਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖੂਨ ਨਾਲ ਰੰਗੇ ਗਏ, ਪਰ ਐਸਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀਆਂ। ਚਰਖੜੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਤਾਂ ਧਰਮੀ ਲੋਕਾਂ ਲਈ, ਬੰਦ ਬੰਦ ਕੱਟ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਖੋਪਰ ਲਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਬਾਣੀ ਉਚਾਰਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਅੱਜ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਵੀ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਾਵਨ ਬਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮਨ ਨੂੰ ਬੜੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਬੜਾ ਟਿਕਾਓ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਕਿੰਨੀ ਪਿਆਰੀ ਸਰਲ ਮਿੱਠੀ ਭਾਸ਼ਾ 'ਚ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇਹ ਬਾਣੀ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੀ। ਤੇ ਕਿਆਸ ਕਰੋ ਜਿਹਨੇ, ਜਿਹਦੇ ਬੋਲ ਇੰਨੇ ਮਿੱਠੇ ਨੇ ਉਹਦਾ ਸੁਭਾਅ ਕਿੰਨਾ ਮਿੱਠਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਤੇ ਐਸੀ ਮਿਠਾਸ ਵੰਡਣ ਵਾਲੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਤੱਤੀ ਤਵੀ ਤੇ ਬਿਠਾਵੇ? ਉੱਬਲਦੀ ਦੇਗ ਵਿੱਚ ਬਿਠਾਇਓ ਤੇ ਸੀਚ ਗਰਮ ਰੇਤ ਪਾਇਆ ਜਾਏ, ਉਹਨੂੰ ਰਾਵੀ ਦਰਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋੜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ, ਇਹ ਜੱਗੋਂ ਤੇਰਵੀਂ ਗੱਲ ਹੈ। ਇੰਨੀ ਮਿੱਠੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਲੂਕ ਦੁਨੀਆ ਕਰੇ, ਭਲਾ ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਗੱਲ ਜੋ ਵੰਡ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਪਿਓਰ ਹੈ, ਖਾਲਸ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਮਿਲਾਵਟ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਸਾਨੂੰ ਆਦਤ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾਵਟ ਖਾਣ ਦੀ, ਸਾਨੂੰ ਆਦਤ ਹੈ ਝੂਠ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਨ ਦੀ। ਕੂੜ ਕਮਾਣਾ ਕੂੜੋ ਹੋਵੇ, ਝੂਠ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਸਾਡੇ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਅੰਦਰ ਝੂਠ, ਫਰੇਬ, ਦਗੇਬਾਜ਼ੀ ਭਰ ਗਈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਪਿਓਰ ਗੱਲ ਸੀ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਨ ਲੋਕਾਂ ਦੀ, ਉਹ ਪਚੀ ਨਾ ਉਦੋਂ ਪਚੀ ਨਾ ਅੱਜ ਪਚਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਦੋਸ਼ ਤੇ ਉਹਦਾ ਹੀ ਨਿਕਲਣਾ ਜਿਹਦੀ ਖਾਧੀ ਹੋਈ ਵਸਤੂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਇਫੈਕਟ ਪੈ ਗਿਆ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਸਰੀਰ ਜਿਹੜਾ ਵਾਧਾ ਘਾਟਾ ਵਾਪਰ ਗਿਆ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣਾ ਵੀ ਸਾਡੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ, ਬੰਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਬੁਖਾਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਦੁੱਧ ਉਹਨੂੰ ਪਿਆਇਆ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਦੁੱਧ ਕੌੜਾ ਹੈ, ਘਰ ਵਾਲੇ ਕਹਿਣਗੇ ਨਹੀਂ ਦੁੱਧ ਵੀ ਮਿੱਠਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਦੁੱਧ 'ਚ ਖੰਡ ਵੀ ਵਧੇਰੇ ਪਾਈ ਹੈ, ਇਹ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਮਿੱਠਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਰ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦਾ, ਇਹ ਤੇ ਕੌੜਾ ਹੈ। ਨਾ ਤਾਂ ਦੁੱਧ ਕੌੜਾ ਤੇ ਨਾ ਖੰਡ ਕੌੜੀ ਹੈ, ਬੁਖਾਰ ਹੈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੂੰਹ ਦਾ ਸਵਾਦ ਬਦਲ ਗਿਆ, ਪਰ ਬੰਦਾ ਕਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਦਾ ਸਵਾਦ ਬਦਲ ਗਿਆ? 90% ਲੋਕ ਇਹੀ ਕਹਿਣਗੇ ਜੀ ਦੁੱਧ ਕੌੜਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਦੁੱਧ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪੀਤਾ ਮਿੱਠਾ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਕੌੜਾ ਲੱਗਦਾ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਰੋਗ ਬਿਮਾਰੀ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਬੁਖਾਰ ਹੈ ਮੈਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਦਾ ਟੇਸਟ ਤੇ ਸਵਾਦ ਬਦਲ ਗਿਆ।
तो इसे तरह ही धर्म की दुनिया च आम रूटीन जीवन वापरदा है। रोग मनुख दे अंदर है, रोग। धन गुरु नानक महाराज जी दियां साखियां जदों असीं इतिहासों पढ़ते हाँ तो बड़ी कमाल की विचार साडे सामने आउंदी है कि गुरु नानक महाराज जदों को जवानी ते बचपने दी विचकारली स्टेज उत्ते सन, धन गुरु नानक साहब महाराज का सुभाव दुनिया नालों बड़ा आम लोगों नालों बड़ा वखरा है, बड़ा वखरे किस्म का। कई बार लोगों को अजीब भी लगती है यह गल। हुण ख्याल करियो, बहुता बोलण वालियां बंदियां दे विच इक सियाणी सादी ते घट गल करन वाला होवे उहनू कमला ही समझदे ने लोग। लोग उहनू कहणगे बड़ा भोला है, सियाणे बंदे नूं लोग भोला कहणगे कि जिवें इहनू आउंदा जांदा कख नहीं, इहनू पता ही कख नहीं। जिथे बहुतियां चलाकियां करन वाले लोग होण उत्थे इक बंदा जिहड़ा साफ सुथरे मन वाला होवे, चंगी गल करन वाला होवे, एवें वाधू दियां चलाकियां चतुराईयां ना करे, लोग उहनू कहणगे बड़ा सिद्धा है, इहनू दुनिया बारे कख नहीं पता। एक शब्द वरते कबीर साहब ने अपनी बाणी च, वह कहिंदे ने मुस मुस रोवै कबीर की माई। माई का भाव मां, मां कौन है? मत, माता मत, पिता संतोख। मुस मुस रोवै कबीर की माई, ए बारक कैसे जीवै रघुराई, बुनना तनना सब तजियो है कबीर। कि कबीर ने बुनना तनना छड़ दिता है, खड्डी चलाउणी छड़ दिती है। हुण की कबीर साहब ने अपनी किरत छड़ दिती? जे उन्हां महापुरखां ने आप किरत छड़ दिती ते फिर बाणी दे विच धन गुरु नानक महाराज जिहड़े आप कबीर साहब की बाणी नूं इकत्तर करदे ने अपनी बाणी दे नाल, उह तां कहिंदे ने घाल खाए कि शब्दों दे नानक राह पछाणै से। किते भगत नामदेव साहब कहिंदे ने हाथ पाओ कर काम सब चीत निरंजन नाल, किरत नूं ते सलाया है गुरबाणी ने, पर की कबीर साहब ने अपनी किरत छड़ दिती? तनना बुनना सब तजो है कबीर, हर का नाम लिख लियो है शरीर। जे अखरी अर्थी करिए तो कबीर साहब ने हरी का नाम शरीर दे लिख लिया। जे मैं अपने शरीर के उत्ते इवें लिख लवां रब का नाम तो धर्मी हो जावांगा। जे अखरी अर्थी करिए आप किसी शब्द से, असं कहते हैं ना कि केवल जो लिखे उन्हों उवें ही उहदे अर्थ हो जाण, नहीं। गुरबाणी विच पहला है अखरी अर्थ, दूजा है भाव अर्थ। भाव अर्थ नूं समझना है कि कबीर साहब ने किहड़ा तन्ना बुणा छड्डिया। हर का नाम लिख लियो शरीर का भाव यह नहीं कि उन्होंने कितों कोई कलम लई ते अपने शरीर के उत्ते रब का नाम लिख लिया कि मैं हुण धर्मी हो गया, नहीं, ऐसा नहीं किया। हर का नाम लिख लियो है शरीर का भाव कि रब के नाम की मोहर ला ली अपने जीवन से कि मैं रब का बंदा। इहनूं कहिंदे ने आम संसारी भाषा के विच असीं कहिंदे जे तेरा इहो ही फैसला ते लिख दे, जमीन वेचनी होवे चाहे खरीदनी होवे, जायदाद प्रॉपर्टी इधर उधर जाती तो लिखती समझौते होंगे, उस तरह कोई मानता? लिखत करनी पैंदी है। लिखत का भाव की होंगे भी पक्का हो गया, कमिटमेंट हो गई, ये तो हुण फिरिया नहीं जा सकता, इहनूं कहिंदे ने लिखना। रब का नाम अपने शरीर से लिख लिया, अपने जीवन से लिख लिया, भाव हुण टस तो मस नहीं होना, केवल रब दे हो गए, ये भाव है। इहदा ते तनना बुनना किहड़ा छड्डिया? जोड़ तोड़। असीं दुनिया दे जोड़ तोड़ करदे आं, इहदी चुगली उहदे कोल कीती, उहनूं उहदे नाल लड़ाया, विचों अपना फायदा कढ़िया, फलाने आदमी नूं फलाने दे खिलाफ भड़काया, उहदा तमाशा वेख्या। साडा तां उस जगह दे उत्ते मनोरंजन हो जांदा, अगले खह खह मर जांदे ने। इस तरह ही हुंदा रहिंदा। किसे मनुख दी कमजोर रग लभ गई सानूं, ये बंदे की आ कमजोरी है, उहदी कमजोरी नूं बेस बना के उस बंदे नूं चंगा लुटिया, आपणियां जेबां भरियां, आपणा मनोरंजन कीता। ये की है? जोड़ तोड़ी ने दुनिया दे तकड़े नाल जोड़ लई माड़े नूं धक्का दे दिता, जिथों अपना फायदा वेख्या उधर नूं हो गया, बाकी का ख्याल छड़ दिता। ये जोड़ तोड़, ये तनना बुनना का भाव, ये ताणा बुणा बुनना, ये ताणा बाणा जिहड़ा असीं बुणदे आ ना समाज का, कबीर ने छड़ दिता है भी यह झंझट है, ये की है? कख भी नहीं। अज मित्र है बंदा, कल दुश्मन है, कल जीदी नाल दुश्मनी सी, अज मित्र है, क्योंकि जिथे भी जिहदा स्वार्थ पूरा हुंदा है बंदा जोड़ रख लैंदा है। कल जिहनूं गालां कढ़दा है अज चंगा, अज जिहनूं गालां कढ़दा है कल नूं
उस बंदे नूं चंगा मनना है। यह जोड़ तोड़ बंदा अपने स्वार्थ जिथे वेखदा उत्थे चले जांदा है। यह तनना मुनना जोड़ तोड़ छड़ दिता है कबीर ने। इस झंझट विच कबीर नहीं पिया। कबीर जी दे सीधे सीधे फैसले ने भी जिहड़े आ नेक काम करदे ने उह भाई मेरे अपने ने, जिहड़े नेक काम नहीं करदे मैं दो कदम उहनां तों दूर रहिणा। हैन उह भी रब दे बंदे, पर मैं उन्हां बंदिआं दी कोई ना कोई चापलूसी करदा ना मैं चापलूसी करवा के खुश आ। बड़ा सीधा जिहा हिसाब रखिआ अपने जीवन का, कोई झंझट नहीं, कोई जोड़ तोड़ नहीं। इह तनना बुनना, इह ताणा बाणा बुनना छड़ दित्ता कबीर ने। हर का नाम लिख लियो है शरीर, शरीर वाहिगुरु के हवाले कर दिता। जिवें असीं लिखत कर लैंदे आ, पैसे लै लै ते लिख के दे दिता भी ये प्रॉपर्टी तेरी होई, लिखत हो गई, फिरिया नहीं जा सकता, कमिटमेंट फैसला हो गया। रब नूं अपना जीवन भेटा कर दिता, लिख लियो है शरीर, रब का नाम लिखिया गया। हुण असीं प्रॉपर्टी वेच दईए, अगला अपना नाम भी लिख सकता, घर वेचिआ घर दे बाहर कोई जरूरी तो नहीं भी साडा नाम ही लिखा रहना। जो वेख गया अगला साडी फट्टी ला के परे सुटेगा, अपनी फट्टी ला लेगा कि हुण फलाने का घर है। सतगुरु सच्चे पातशाह इहनू कहिंदे ने तनना बुनना, जोड़ तोड़। दुनिया के झूठ झूठे जीवन का ताना बाणा बुनना छड़ दिता है, तो इस जीवन को रब के अगे वेच दिता है। हमरी सात पात गुर सतगुर हम वेचियो सिर। सिर वेचण का मतलब की है? सिर वेचण का मतलब भी यही है कि अपना हक नहीं रखिया, सारे हक तैनू दे दिते, सारे हक जिहड़े ने गुरु नूं दे दिते कि गुरु महाराज सारे हक तेरे ने, हुण मेरी मत विच मनमत नहीं आउणी, मेरी सुरत दे विच पाप नहीं आउणा, धर्म आउणा है, क्योंकि हक तेरे कोल है, ते तू इहदे विच पाप नहीं भरना, तू इहदे विच धर्म भरना है। ये हुण किवें चले जीवन, ये तेरे अर्थ है। हर हर अर्थ शरीर हम बेचिया, पूरे गुर कह आ गया, हमरे मस्तक दाग दगाना हम करज गुरु बहु साढ़े। इनू आख्या है वेच देना अपना आप गुरु दे सामने। धन गुरु नानक महाराज सच्चे पातशाह दुनिया के जोड़ तोड़े चलाकियां चतुराइया बड़े शांत रहे महाराज कुछ दिन। सतगुरु सच्चे पातशाह जदों अपनी बाणी विच एक शब्द वरतदे ने, आप जदों सोदर का पाठ जे करदे होवो तां उस विच एक लफज आउंदा, वड्डे मेरे साहिबा गहर गंभीरा गुणी गहीरा। गहर दा अर्थ हुंदा है डूंगा, ते गंभीर दा अर्थ हुंदा है शांत। जिहड़ा जिन्ना डूंगी मत वाला हुंदा ना उन्ना ही शांत बिरती दा हुंदा है। जिन्ना डूंगी मत वाला, इस ख्याल नूं समझणा भी रब डूंगा है इस करके शांत है। ते रब दा इह गुण रब नूं जपण वाले दे जीवन च आउणा चाहीदा कि डूंगी मत होवेगी ना जिन्नी उन्ना अंदर शांत होवेगा, टिका च होवेगा। कबीर साहब ने ताइयों आखे कहो कबीर छूछा घट, खाली भांडा खटकदा रहिंदा रौला ज्यादा पाउंदा। भरिया होए जिहड़ा भरिया होवे भांडा सुकब उहनूं हिलदा भी नहीं, वह डोलदा नहीं, वह आवाजा नहीं करदा, खाली भांडा आवाजा कढ़दा। तुसा वेख्या होना है जदों गायक आउंदे ने तां उह नाल इक घड़ा भी चुके लियाउंदे ने, उह वजाउंदे ने, खाली है ना, पानी दा भर के वजाउंदा वेख्या कदे कोई? कहो कबीर छूछा घट बोलै, भरिया होए सो कबो ना डोलै। जिहड़ा भरिया होए, भरे दा मतलब की है? डूंगी बिरती वाला, जिहड़ा डूंगी सोच वाला, लम्मी विचार वाला, लम्मी नजर वाला, विवेकशील है, सोझी वाला, गैर डूंगा उहनूं आखिया। ते उहदे च इह गुण है जे डूंगा होएगा ना अंदरों, जिन्ना ही हो सतगुरु आखदे उन्ना गंभीर। वड्डे मेरे साहिबा गहर गंभीरा, गंभीर दा अर्थ की शांत होना, भटकना उछल वाली हंकार वाली बिरती खत्म हो गई, उछलदा नहीं बंदा, शांत हो गया। जिन्ना डूंगा है उन्ना ही शांत। समुंदरां दे उत्ते लहरां उठदियां ने, समुंदरां दे अंदरला पासा जिहड़ा बिल्कुल शांत है, टिकाच है, क्योंकि डूंगे ने जिन्ने ही उन्ने शांत होंदे ने। हुण ख्याल करना, गुरु नानक महाराज सच्चे पातशाह बहुत डूंगी बिरती दे मालक ने, इस करके शांत ने, सहज विच ने। असीं इह भेद जदों बाणी चों लभदे आ ना कि किसे मनुख दे उत्ते इन्नियां तत्तियां हवावां वग जाण, कोई मनुख इन्ना संघर्ष करे जीवन दे अंदर, इन्ने उतरा चढ़ा वेखे अपने जीवन दे अंदर, ते फिर भी
कलगीधर महाराज गुरु गोबिंद सिंह साहब जिस वेले आनंदपुर साहब के विच सन, सतगुरु ने पांच किले बनाए। राजा रतन राय असाम का राजा आया, एक प्रसादी आती, पंचकला शस्त्र, बड़िया कीमती चंदन की चौंकी, कीमती भेटावान महाराज उन्हें भेटा की। सतगुरु सच्चे पातशाह का दरबार की छवि प्रभाव इन्ना ज्यादा सी भी जिस वेले ना भीम चंद कहलूर का राजा, बाई धार, बाई राजे सन, बाई धारा, बाई रियासत सन पहाड़ी राजे दियां, उन्हां चों जिहड़ी सब तो ताकतवर रियासत सी उह सी कहलूर, जिहनूं बिलासपुर भी कहिंदे ने, उहदा राजा सी भीम चंद। भीम चंद दे दादे नूं तारा चंद नूं धन गुरु हरगोबिंद साहब महाराज ने ग्वालियर दे किले चों रिहा करवाया सी। भीम चंद दे दादे तारा चंद नूं गुरु हरगोबिंद साहब महाराज ने ग्वालियर दे किले चों अपने चोले की किनारी फड़ के बाहर कढ़िया सी उन्हां राजिआं दे नाल। ते उस उसे दी उह जिन्ना चिर जिउंदा रहा महाराज का शुक्रगुजार रहा, पर तीजी चौथी पीढ़ी ने अत कर छड़ी, धन गुरु गोबिंद सिंह साहब महाराज के खिलाफ जंगा छेड़ लिया, झगड़ा वधा लिया, गुरु साहबां दे कीते परोपकार एक छिन विच विसार दिते। और कितों तक गल जा पहुंची कि धन गुरु गोबिंद सिंह साहब महाराज को आनंदपुर छड़ना पिया, बच्चों को शहीद किया गया, तदों भी ये विच मोहरी हो, इन्हें पाप दोष कर्म कमाए अपने जीवन च उन्हां दी औलाद ने, क्योंकि कीते उपकार नूं भुल गए कि गुरु साहबां दे साडे बजुर्गां दे बहुत वड्डे परोपकार सन, ये गल भुला दित्ती मन दे अंदर। जिवें अज असीं भी सारी बैठे हां ना, कि गुरु ने सानूं की दिता, किन्नियां बख्शिशां कीतियां, किन्ना कुछ महाराज ने अपनी बाणी ते अपने जीवन राहीं सानूं दित्ता, सानूं दुनिया दे अंदर माण नाल जीवण दी सतगुरां ने दात दे दित्ती, बख्शिश दे दित्ती। पर अज सिख इस गल नूं चेते ही नहीं करदा, उहनूं भुल ही गई है गल कि गुरु साहब ने साडे ते की रहमतां कीतियां ने, सानूं किन्ना माण दित्ता है दुनिया दे इतिहास अंदर। जदों कोई सिख गुरु ग्रंथ साहब महाराज नूं पेठ करदा है, भाव की है कि गुरु ग्रंथ साहब महाराज दे हुक्म दी अदूली करदा है, पखंडियां दंभियां गुरुआं दे चेले बन जांदे ने जदों लोक। एक ख्याल रखना, उस वेले भावे वह लिखत नहीं करता, साइन नहीं करता, दस्तखत नहीं करता किसी चीज से, पर उन्हें बेदावा देना ही कहते हैं, उन्हें कहते हैं बेदावा दे देना कि गुरु नालों अपना संबंध तोड़ लेना। तो जो गुरु नालों संबंध टुटिया फिर सारी 650 साल की हिस्ट्री विरसा इतिहास सबनों एक छिन दे विच बंदे ने छड़ दिता। हुण दुनिया की दौलत खर्च के किसी पदवी उची पदवी ते बह के किते मान सत्कार लैके कोई बंदा भाई तारू सिंह वर्गा इतिहास पैदा किया जा सकता दौलतों के नाल? भाई तारू सिंह ना तो घर घर पैदा होंदे ने, ना बनाए जा सकते ने, ना पैदा किए जा सकते ने, ना किसी दौलत नाल इतिहास खरीदया जा सकता। सानू कोई आके भी इन्ना पैसा लै लो, साहबजादियां दी अदुती शहादत का विरसा जिहड़ा ना साढ़े नाल वा दो, ला दोगे किवें लग जाऊगे? ये चीज़ां ना खरीदियां जांदियां ने ना वेचियां जांदियां ने। इस करके वह बंदा एक छिन के अंदर ही इस विरसे वाल पिठ कर जाता है जदों वह गुरु ग्रंथ साहब के हुक्म की अदूली करता है। यह सारा विरसा एड्डी वड्डी महान शहादत, एड्डा वड्डा महान इतिहास गुरु साहब दियां करनियां, एक छिन विच सिख भुल जाता है जिस वेले वह गुरु साहब जी के उपदेश नालों सांझ तोड़ के मनमत्ता करता है, नशियां दे विच गर्क हुंदा है, सियाणियां कोलों पुछणा पवाउंदा है, उदों बेदावा ही ते दिंदा है गुरु ग्रंथ साहब नूं, होर की करदा है? कोई लिखती एग्रीमेंट करन दी लोड़ नहीं दी, वह बेदावा ही है, उही है असल बेदावा जिहड़ा दित्ता जांदा है। ते असी अपने जीवन च झात मारी भी असी तां पल पल विच पता नहीं दिन विच किन्ने बेदावे गुरु ग्रंथ साहब नूं लिख के देने आ, किन्ने कोई आनंद कारज का साढ़े प्रोग्राम होवे, विआह शादी किसी बच्चे बच्ची का है, तुसीं उत्थे वेख लो सिख किन्ना कु गुरु ग्रंथ साहब का अपने विरसे का अपने कल्चर का ख्याल करता है। उदों ते सिख नकली फुलां दे विचों महक भाड़दा है, वह कल्चर लभ के लियाउंदा है जिहड़ा इहदा अपना है ही नहीं, उहनूं कहिंदा भी इह मेरा कल्चर है, नकली बाप बना के सामने खड़ा करदा, जिवें लोकां ने नकली मिलनियां करवाईआं ना, नकली कल्चर भी लिया है, नकली विआह भी किए ने। वो सारा कुछ क्यों किया? क्योंकि बंदा हो ही नकल च गया, भंड बन गया,
वैसे बंदा कहेगा कि इनू वैसे भंड कहो तो गुस्सा करता है, पर जिन्हें काम करता है ना 90% भंडा वाले विखावे वाले चतुराइया ये सारा कुछ बंदे दे जीवन में है, यू होर की कहा जा सकता है। तमाशा ही तो है जिहड़ा असीं करदे हां आम रोजाना दे जीवन में भी जदों कोई रस्मां रीतां निभाउणियां होण तदों भी वह तमाशा ही तो है। हुण सतगुरु सच्चे पातशाह धन गुरु गोबिंद सिंह साहब महाराज का दरबार भीम चंद अपने पुरोहित परमानंद नाल आया। जदों गुरु गोबिंद सिंह साहब का दरबार लग्या वेख्या मन अंदर ईरखा दे भांबड़ बल उठे। बंदा अपना दिमागी संतुलन उदों गवाउंदा है जदों दूसरे दे कोल वध वेख के अपने आप से पछतावा करना शुरू कर देवे। ये बीमारी है बंदे दे अंदर। गुरु ग्रंथ साहब नूं रोग कहिंदे बीमारी कहिंदे किसे कोल वध है। मान लो गुआंढी कोल ज्यादा भरा कोल ज्यादा है किसी भैन भरा को ज्यादा वेख के ना अपने आप को बंदा ही ना घटिया महसूस करना शुरू करता है। तो जदों अपने आप को नीवा ते घटिया महसूस होना शुरू हो जाए समझो भी ईरखा की बीमारी है मन च। यह निशानी होंगी है ना कि समझ लेना भी मन अंदर ईरखा की बीमारी है जिहड़ी सानू घटिया नहीं तो घटिया वाली गल किसी को पदार्थ वस्तुआं कोई बाहर दी चीज ज्यादा हो किसी को घट होने के बंदे तो बंदे ही रहिंदे ने ना। पर जे साढ़े मन अंदर अपने आप को घटिया समझण की इच्छा हो असी घटिया नीवे हाँ नीच हाँ ये ज्यादा वड्डा है ज्यादा उच्चा तो समझ लो भी ईरखा है। मन अंदर जी है ना ईरखा बलती है एहसास पैदा करती है ईरखा साढ़े अंदर भी तू मगर है तू पिछे रह गए तू नीवा है ये कोल वेख किन्ना है। फिर बंदा झूरा करता है अपने आप उत्ते वो अपने आप उत्ते झूरा करना तो वो चीज वाल वेख के फिर मन में खुशी नहीं होंगी फिर मन तसली नहीं होंगी। मन तो अपने ख्याल ईरखा साड़े कीने बलदा है इन अग आख्या महाराज ने भी इस अग दे बंदा सड़दा है। बचन पढ़ते हो जीओ तप है बारो बार तप तप खपै बहुत बेकार इन्हां विकारां विच तपदा है ते दुखी हुंदा है। जय तन बाणी विसर रब की सिरत विसर गई गुण विसर गया जीवन दे विचों। ते अगली गल जो गुरु ग्रंथ साहब महाराज ने आख्या जिसदा अंदर तात पराई होवे तात पराई का मतलब मेर तेर ईरखा तिसदा कदे ना होगी भला उहदा कोई भला नहीं कर सकता जिन्हें मर्जी वह धागे बना लवे अपने गुण ते भी मेरे मन में शांति नहीं आउंदी मन टिका नहीं आउंदा रात को नींद नहीं आउंदी भुख नहीं लगती जिहड़ा डिप्रैशन च चिंता ला ली जिन्हें मन में जिहदे मन अंदर ईरखा ही ईरखा है किसी का चंगा वेख के नहीं जल सकता उन्होंने तुम बहर धागा के गुट में बजना बीमारी मान लू है। ये तो उवें है ना बंदे का सिर पीड़ होवे ते कोई किडनी का ऑपरेशन कर दे ये वैद झोला छाप ने जिन्हें भी धर्म के नाम के उत्ते ने जो सानू दे देंगे ने भी लियो असी पानी करके दे दें लियो असी धागा दे दें यह सब झोला छाप डॉक्टर ने हुंदा सिर पीड़ है किडनी का ऑपरेशन कर रहे हैं। गुरु ग्रंथ साहब महाराज उन्होंने कहिंदे ने एक कच्चे वैद ने झूठे वैद ने। भाई गुरदास जी कहिंदे कच्चा वैद ना जाननी वेदन दारू रोगी संगा जिहड़ा कच्चा वैद है ना उन्हूं बीमारी का पता है ना उन्हूं इलाज का ही ज्ञान है उन्हूं इलाज का भी ज्ञान है भी किसी बंदे नूं सट लगी है जख्म हो रहा है उहदे जख्म पैर दे उत्ते है ते पट्टी उहदे हाथ दे उत्ते कर दित्ती जाए तुसीं उस डॉक्टर नूं सियाणा कहोगे कि बेवकूफ कहोगे जख्म ते पैर ते लत उत्ते सट लगी है ते पट्टी हाथ उत्ते करी जांदा है बीमारी मनदी है धागे गुटां नूं बन्नी जांदे आ असीं ते जिहड़े बन्नण वाले ने उह वी कमाल ही ने बन्नण वाले भी कमाल ने ते बनाउण वाले भी कमाल ने। वह अपने रोग को आप नहीं पछाणते दूजे को पुछते तू मैनू दस भी मेरे मन में की होंगे भी मन तेरा है वह मन वह तू अपने मन अंदर झात मार भी तेरे मन में की प्रॉब्लम है तेनू की प्रॉब्लम है। असी अपने आप को खोजन की लोड़ महसूस नहीं करते बाणी की बाणी क्यों पढ़नी है अपने आप को खोजन अपने आप को जानने वास्ते जदों असी बाणी पढ़ते हैं ना असी तदों बार बार गुरु ग्रंथ साहब की बाणी च सानू प्रेरणा आती भी बाणी पढ़ो बाणी सुनो गुरु के वचना नाल उपदेश नाल जुड़ो। इहदा मतलब ही है भी बंदे नूं अपने आप की समझ आउणी शुरू हो जाती है भी मैं कित्थे खड़ा अपना आप महसूस होना शुरू हो जाता है।
यूं कह लो सौखे शब्दों में भी गुरबाणी साढ़े मन स्कैन कर देती पूरा कि आ तेरे अंदर रोग आया, तेरे अंदर बीमारी आ, तेरे अंदर रोग है, जे तेरे अंदर आ विकार हो विकार हो जेड़े बाणी नालों इवें बाणी तो लाभ नहीं लेंदे हो फिर लोगों को पुछदे वी सानू दसो सानू की रोग है, सानू की बीमारी है, साडा मन क्यों नहीं टिकदा, सानू ये चीज़ां जिहड़ियां ने साडे मन नाल घटदियां वापरदियां ने असीं पुछदे आ उहनां लोकां नूं ते उह फिर उल्टे सिद्धे इलाज करदे क्योंकि ना उहनां नूं बीमारी का पता है ना उहनां नूं इलाज की जानकारी है। गुरु ग्रंथ साहिब महाराज ने आख्या ज्ञान का बद्धा मन रहै गुरबे नूं, गुरु दे ज्ञान तो बिना मन बन के टका के सहज में बीमारियों तो बचा के कोई नहीं रख सकता, कोई नहीं, जिन्हें मर्जी बंदा इलाज कर ले। जै तन बाणी विसर जाए जो पक्का रोगी विल लाए, जिमें किसी वड्डी बीमारी नाल पीड़ित बंदा विलाप करता है, रोंदा है, करलाउंदा है, इवें फिर बंदा रोंदा है अपने जीवन में, दुखी होंदा है, ये रोणी है। रोण का मतलब कि मन च ईरखा आ गई, समझ लो बंदा दूसरे नूं कहिंदा वेखो किन्ना वड्डा हो गया, अपने कोल घट है, बंदा फिर रिश्वत लैंदा है, ये रो ही रहा बंदा, टके टके लई रो रहा, थां थां ते रोण दी लोड़ नहीं सी। सतगुरु सचे पातशाह गुरु गोबिंद सिंह साहब का दरबार वेख के ना अंदर ईरखा दे भांबड़ बाल उठे, ये सारा कुछ तो मेरे कोल होना चाहिए। यह भी एक कारण है गुरु गोबिंद सिंह साहब महाराज नाल लड़ाइया छेड़ लैनिया पहाड़ी राजिया वालों। और वेखो एक समा ऐसा सी जदों उन्होंने दरबार की शोभा वेख के राजे भी अपने मन अंदर ईरखा पाल लेंगे सन भी इन्नी शोभा है गुरु दरबार की। एक समा ऐसा आया जदों कलगीधर महाराज माझीवाड़े के जंगल में एक टेंड के सराहना ला के महाराज के पैरों में जोड़ा भी टुटा, कुछ इतिहासकार लिखते उन्होंने जोड़ा चमकौर ही उतार दिता, तन का जोड़ा पहरावा है ना वह भी कई जगह तो फट चुके, जंगल का रस्ता महाराज पार करके एक लंबी असामी जंग लड़के आए हैं। तो सतगुरु सचे पातशाह के शरीर के उत्ते कितने कितने झरीटा भी हैं, इस हालत में नींदरा कई दिन का है। सतगुरु हुण तक अपनी अखां सामने दो साहबजादे की शहादत से अपने जान तो प्यारे सिदकी सिखां दीआं कुरबानियां वेख चुके ने, आनंदपुर उजड़ चुकिया है, परिवार खेरू खेरू हो गया है। इस अवस्था में महाराज जिस वेले माछीवाड़े के जंगल में आराम फरमा रहे हैं, इतने आके उन्होंने समा मिले, कोई सेज नहीं, कोई बिस्तरा नहीं, कोई सिर ते छत नहीं, कोई सेवादार नहीं, सतगुरु सचे पातशाह इन्नियां भारी कुरबानियां करके बड़े आराम ते सहज दे नाल आराम कर रहे हैं, अपने शरीर को आराम दे रहे हैं। किसी इतिहासकार ने बात नहीं लिखी और ना ही वापरी कि महाराज के चेहरे पर कोई गमी, कोई उदासी, कोई शिकवा सतगुरां दे जबान ते कोई उलामा रब वास्ते आया हो। असी अपने जीवन च लखां गुनाह झूठ बेतबारियां करते फिर भी असं कहने रबा उतरे नूं पता नहीं साडे नाल की वैर है, फिर भी असं कहने। गुरु गोबिंद सिंह साहब महाराज तो पवित्र आत्मा की दी हो सकती है, फिर भी आख्या कि रबा जिहड़े झूठ बोलण वाले उह राज करदे ने ते सच्चे बंदे नूं इन्ने परचे पैंदे ने, सच्चे बंदे नूं इन्ने परचे पैंदे ने। जदों हीरा पहाड़ां दे विचों कढ़िया जांदा है ना पत्थर हुंदा बेढंगा जिहा, बेढंगा उहनूं कट्टिया जांदा है, उहनूं कट कट के चार सफेरों फिर सोहणी शकल दित्ती जांदी तां उहदा मुल बाज़ार दे विच पैंदा है। सुरमा जिन्ना चिर पीसिया ना जाए अक का शिंगार नहीं बनता, सोना जिन्ना चिर कुठाली च पै के ढल ना जाए, पानी ना बन जाए उन्ना चिर उहदे गहने तैयार नहीं किते जा सकते। ये कुदरत का असूल है, नेम है। धरनी नूं दुनिया के अंदर सितारे वांग चमका देण वास्ते उहनूं कुठाली चों लंघना पैंदा है, ताइयों तो उहदा रूप निखरदा है, नहीं तो कौन याद करदा, नहीं तो उहनूं कौन याद करे। उन्हां दी महानता यह भी इन्ने दुखां चों गुजर के वह सानूं जीना सिखा जांदे ने भी बंदे आ इवें जीवीदा, ताइयों उन्हां दी महानता, ताइयों असीं उन्हां दे सोहले गाउंदे, उन्हां दे नाम लैंदे हां। नहीं तो असीं गुरु गोबिंद सिंह साहब महाराज के समय किन्ने राजे सन, किन्नियां नूं नां याद ने भी किहड़ा किहड़ा राजा कित्थे कित्थों दा सी, किन्ने अमीर लोग सन, किन्ने विद्वान, किसे दा नां याद सन,
नहीं, किसी का ना नहीं जाप। हुण ये भाव है कि धन गुरु गोबिंद सिंह साहब महाराज का हिरदा जिहड़ा दोवां हाथ जो सारा कुछ सी तदों भी सहज विच ने, अज जो कोल कुछ नहीं तदों भी सहज विच ने, मन नूं कोई फर्क नहीं पिया। मन सहज विच है, चढ़दी कला विच है, अकाल पुरख की रजा नूं मान रहा है, उहदे प्यार नूं हंडा रहा है, कोई शिकवा कोई उदासी जीवन विच नहीं। हुण इह है उह गुण जिहड़ा असीं गुरु ग्रंथ साहिब महाराज की बाणी चों पढ़दे हां। इस अवस्था इस जीवन तक बाणी सानू उंगल ला के, जिवें असीं बच्चे नूं उंगल ला के लै आउंदे आ स्कूल विच, घर लै जांदे आ गुरुद्वारे लै आउंदे, इवें बाणी सानू उंगल ला के सहज घर निज घर तक लैके जांदी है, जिते इहो जिहा जीवन सानू मिल जाए। बाणी साडी इवें अगवाई करदी है, मां वांग बाप वांग सच्चे पातशाह। धन गुरु नानक महाराज बड़े शांत चित हन, गंभीर ने, तां क्योंकि डूंगे ने, डूंगे ही शांत हो सकते हैं। यह ख्याल रखना नुकता भी जिहड़े जिन्ने डूंगे होणगे सुरती करके उन्ने ही उह गंभीर भाव शांत होणगे। गंभीर का मतलब यह नहीं भी अगला बुलाई जाए तो बोलो ही ना कि मैं तो बड़ा भगती वाला, एक खेखण है, इहनूं असीं कहिंदे खेखण करना, विखावा करना, पखंड करना। जे भला गुरु नानक ना बोलते तो साडा मूर्खां दा की बनता, सोचो जरा। जे गुरु नानक महाराज ना बोलते, जे गुरु अर्जन साहब ना बोलते तो साडा की बनता, सानू सुखमनी साहब वर्गी दात मिलती। बोलना गुनाह नहीं, पर गुरु ग्रंथ साहब कहिंदे भी चंगा बोलना है। बोलण तो मनाही नहीं की गुरु ग्रंथ साहब ने। गुरु ग्रंथ साहब महाराज ने आख्या संतन स्यों बोले उपकारी, चंगा बोल बोलना, चंगी गल करनी, सियाणी सोझी वाली, चंगी अकल वाली, नेक सलाह प्यार वाली गल करनी, ये बोलते तो पाबंदी नहीं है, पर जे झक्का मारनी है, हम फरेब करना है, फिर उहते पाबंदी है। गुरु साहब कहिंदे वी इहदा की फायदा, बहुता बोलण झक्खण होए, बिण बोले जाणा सब सोए। जे बंदे ने बोलना तो रब नूं सलाहां देई जाणियां, इहनूं तां महाराज कहिंदे वी कद तों झक्खा मारना। असी जो बोलते हैं ना, असी बाणी नहीं, बाणी बोल पढ़ने वास्ते नहीं बोलते, असी गुरु नूं रब नूं सलाहां दे, रब्बा तू इवें करी, तू इवें, असी इवें समझते हैं कि सारी अकल सानू है, असी गुरु ते रब नूं दसण आए कि तेनूं की करना चाहिए। लोग रब नूं मतां दिंदे ने कि रब्बा तू इवें कर दी, जे रब इवें कर दिंदा तो बड़ा चंगा सी। असी समझे भी रब असी जिहड़ा ना फरीद करिंदा खरीदिया, कि जिवें असी कहांगे भी उह उवें, जिवें ढाबे दे उत्ते कोई नौकर बच्चा रखिया भी उहनूं जिवें मालक इशारे करदा उवें करी जांदा, भी रब तां साडा इवें दा नौकर है, सारी अकल सारा दानापन साडे कोल है। उत्थे फिर महाराज ने आख्या जिते इहो जिहा सुभाअ, उत्थे पंक्ति आखी है भी बहुता बोलण झक्खण झक्खा मारन वाली गल है, विण बोले जाणे सब, तेरे बिना बोलण तो भी भाई वो सारा कुछ जानता है, उन्हूं तू ना दस कि उन्हूं की करना चाहिए, तू सिख उहदे कोलों भी तैनू की करना चाहिए, कि तू उहदे कोलों सिख तैनू की करना चाहिए है। मुआफ करना गुरु प्यार वाले, धर्म स्थानां च झगड़े पता क्यों होंदे ने, भावें गुरुद्वारा होवे भावें मंदिर होवे। वैसे तुहानूं पहला नंबर गुरुद्वारे दा ही आउंदा लड़ाई च, यह भी साडी कौम नूं बहुत वड्डे माण की गल है, जिते असीं होर कामां च पहले नंबर ते, इस काम च वी असीं पहले नंबर ते। पता क्यों होंदा, क्योंकि सारे ही इत्थे सिखाउण आउंदे ने, सिखण कोई नहीं आउंदा, इहो ही झगड़ा है। जिहड़े घर दे विच सारे सिखाउण वाले होणगे, सिखण वाला कोई ना होवे, उत्थे झगड़ा ही होणा है। इत्थे हर बंदा जिहनूं रात सुपने कोई चीज़ दिस पए ना, उह चाहुंदा वी मैं सवेरे होर किते नहीं गुरद्वारे लागू कर लवां, उह बंदा गुरद्वारे आ जांदा सलाह देण, भी जे आ मर्यादा इवें हो जाए ना तो बड़ी वधिया गल है। जिहड़ा कितों राह च तुरदिआं फिरदिआं कुछ वेख आया, कुछ सुण आया, वह चाहुंदा भी इह होर तां किते लागू होणी नहीं, घरदिआं ने मनना नहीं, चलो गुरद्वारे भाई दे कन्न खाने आ, उहनूं दसदे आ, इस करके झगड़ा। असल विच इत्थों सिखणा सी ते बाकी जगह ते लागू करना सी, पर बंदे ने उल्टा कीता, बाकी जगह तो सिख के आउंदा है इत्थे लागू करदा है, झगड़ा इह है, होर कोई झगड़ा नहीं। हर बंदे की अपनी अपनी मर्यादा है, वह इत्थे लागू करना चाहता, इत्थे तो एक ही मर्यादा लागू हो सकती है, एको ही। जे असी 100 जाने तो 100 की मर्यादा इत्थे लागू नहीं हो सकती, ये समझना चाहिए सानू
ਵੀ ਇੱਥੇ ਕੇਵਲ ਗੁਰੂ ਦੀ ਚੱਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਹੈ, ਪੰਥ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਐਡਵਾਈਸ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਸਲਾਹਾਂ ਦੇਣ ਆਵਾਂਗੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਵੀ ਰੱਬ ਨੂੰ ਵੀ, ਇੱਥੇ ਸੇਵਾਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਚੱਕਰ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜੇ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖਣ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਸਿਖਾਉਣ ਆ ਜਾਂਦੇ। ਇਹ ਫਰਕ ਹੈ। सचे पातशाह धन गुरु नानक महाराज शांत ने, गंभीर ने, सहज विच ने, और वैद नूं लग्या भी इह रोग इन्हां नूं कोई है, इस नौजवान बच्चे नूं कोई रोग है। मां बाप आले दुआले दे लोकां ने आख्या भी बच्चे नूं विखाओ। सतगुरु वो पुराने वैद जिहड़े सी ज्यादा नबज़ कहिंदे सी, जां ज़बान जां अक्खां वेखदे, जां वात ते इतकाफ आदिक दे गुण नुक्स जिहड़े सन उह वेखदे, तां उहनां नूं तजर्बे के आधार के उत्ते लभदे वी इहनूं की बीमारी किसी नूं हो सकती है। सियाणा तजर्बेकार वैद उहनूं पुछिया की गल है, चैक जिन्ना को कर सकदा ते तजर्बेदार। गुरु नानक महाराज नूं इको गल कहिंदे ने भी रोग मेरे शरीर नूं भी नहीं ते मेरी आत्मा नूं भी नहीं। मैं तां इस सोचां विच आं भी जिवें मैं ठीक हुंदिया होया भी तैनूं रोगी लग रिहा ना, तैनूं रोगी लग रिहा, ते जेडे रोगी ने उन्होंने अपने रोग का ज्ञान कोई नहीं। लग्यो आदको हों मैं रोगू, जे ते महा दुखी सब लोगू। इसे तरह पता नहीं किन्ने रोग ने जिन्हों के समाज पीड़िया जा रहा है, उन्होंने रोगों का इलाज कौन करे? उन्होंने वैद नहीं लभदा, उन्होंने वैद नहीं लभदा। जिवें बहुते गरीब आदमी की डॉक्टर तक पहुँच नहीं बनती। सतगुरु ने ध्यान दवाया भी बीमारी जी है ना वो बाहर है, लोगों है, सुरत नूं ते मन नूं है। जिवें तू मेरी नबज़ टो रहा है, मान लो दर्द हो दिल अंदर तो तू नबज़ टोए तो की पता लगेगा। इस तरह बीमारी लोगों के मन में है, लोग नबज़ा टो रहे हैं। मन की बीमारी मन चो नहीं लभण की कोशिश करते, नबज़ा चो लभण की कोशिश करते, नहीं लभेगी। ये इशारा गुरु साहब का धर्म आगू वाल है। तो कबीर साहब का जोड़ा शब्द आप विचार है, वह कहते हैं पंडिया कवन कुमत, कुमत का मतलब होंगे कुमत्ते लगा है, भैड़े पासे लगा है, भाव गलत सलाह से अमल करता है। आप कह दें कुमत्ते लगा है, भैड़ी माते के अंदर आ गए, गलत सलाह से बंदा अमल करना शुरू कर दे, गलत सलाह के उत्ते। पंडिया, पंडिया तो भाव है हे धर्मी अखवाने वाले, कवन कुमत, केड़ी कुमत्ते लगा होया तू, बुढ़ हो गए परिवार सकल स्यो, तू जिस राह से चल रहे कला नहीं डुबेगा, नाल दियां नूं भी नाल लै डुबेगा। जिहड़े जिन्हां दा तेरे नाल संपर्क है ना उन्हां नूं भी नाल लै डुबेगा। एक बंदा बहुत वड्डी गलती कर देवे जिन्ने उहदे आले दुआले सारिआं नूं नमोशी हुंदी है, क्योंकि लोग उहनां नूं कहिंदे तुहाडा मित्र हुण कित्थे गिआ, तुहाडा घरवाला कित्थे गिआ, तुहाडा पुत्तर कित्थे गिआ, तुहाडा भरा, सारिआं नूं नमोशी हुंदी है। बूढ़ो गए परिवार सकल स्यो, सारे परिवार समेत डुबोगे तुसीं। राम न जपो अभागे हे अभाग्या, मंदी सोच वाले तू कद अकाल पुरख वाहगुरु याद ही नहीं किया, भाव ओद गुणा का ध्यान कदे नहीं किया, हो रही घुमते लगा रहा है, उल्टे पासे लगा रहा है। जे अगली गल कितनी कमाल आ गई, कह लगे वेद कुरान पढ़े का क्या गुण, खर चंदन जस भारा, राम नाम की गात नहीं जानी कैसे उतर सपारा। की होया तू बहुते धर्म ग्रंथ पढ़े ने, बहुते धर्म ग्रंथ सुने ने, उन्होंने पाठ करवाए ने, जां कीते ने, दोवें गल्लां ही ने। वेद पुराण पढ़े का क्या गुण, खर चंदन जस भर। उदाहरण वेखो किड्डी वड्डी दित्ती हुण, कबीर साहब ना कहिंदे हुंदे इह गल, ते ग्रंथी रागी ते कथावाचक कहिंदा हुंदा ते कित्थे जांदी गल। किसे नूं इह कह देणा भी तू तां इवें धर्म ग्रंथ पढ़िया तां तेरा इन्ना की है, जिवें गधे दे उत्ते चंदन लद दईए, गधे उत्ते खर, गधा चंदन, चंदन का रुख जिहड़ा पवित्र लकड़ी, बड़ी कीमती लकड़ी, जस भारा जिवें भार है, जिवें गधे दे उत्ते चंदन लदे दा गधे नूं कोई फायदा नहीं, इवें धर्म ग्रंथां दे पठन पाठ दा तैनूं की फायदा होया, तैनूं की फायदा होया। ते जे कबीर साहब हुण आ के इह गल कहण, ते माफ करना शब्द मैनूं वरतना पैंदा है, किन्ने साल की जेल होवे कबीर साहब, 295 ए धारा ला के साढ़े पंथक लोग ही उत्ते परचा दर्ज कराउण भी इह तां सानूं गधा कहिंदा है, मानहानी का केस हो जाए, मानहानी का केस हो जाए। तो कबीर साहब भी हैरान हो भी मत्था तां इसे गल नूं टेकदे हो, मैं तां बोल के सुनाई है,
मत्था तो इसे टेकते हो ना, मारू राग है बस उदो कंधेरा जहा हो जाता है जो खंड पाठ से पंक्ति लंघती है। इस करके तुहानू नहीं सुनती पर लिखी ये ही है जिन्हों मत्था टेकते हैं। वेद पुराण पढ़े का क्या गुण, खर चंदन जस भारा, राम नाम की गत नहीं जाने कैसे उतर सतारा। कला जबान तो लाप के कन्ना नाल सुन के करा के करके किवें पार हो जाएगा जो तू उदी गत अवस्था नहीं जानी, भाव उसनू जानण दा हंडाउण दा यतन नहीं कीता। जी बदो सो धर्म कर थापो, धर्म कहो गत भाई। बलियां देंदे सन लोग मंदरां दे विच मसदा रब दे नां दे उत्ते, खुदा दे नाम दे उत्ते बलियां अज भी दित्तियां जांदियां ना। लोग बड़े माण नाल कहिंदे साडे नाल हजूर साहब बकरा चटकाया जांदा, असीं इक बकरे की सेवा करके आए हां, हुण बकरा वढण वास्ते दे देना कसाईयां नूं, इह भी सेवा हो गई है, इह भी सेवा है। ते उस तरह भाई नाल लड़दगे भी तू फलानी जगह ते गोल गप्पे कातों खाधे, तू गुरुद्वारे का ग्रंथी होके फलानी जगह दे उत्ते केले खांदा सी सेव खांदा, इत्थे भाई नूं उहदे पसीने छडाए उत्थे बकरे की सेवा करके आउंदे ने। ते कबीर साहब कहिंदे वी जी बदो वध करदे हो बलि दिंदे हो सो धर्म कर थापो। जदों कोई पुछदा है कहिंदे वी इह धर्म है, अधर्म कहो गत पर फिर अधर्म किनू कहा जाता है। आपस को मुनवर कर थापो, अपने आप नूं वड्डे धर्मी कहिंदे, काको कहो कसाई कसाई किनू कहिंदे जो भी दस दिओ। जे तुसी धर्मी हो तो फिर कसाई कौन होया, ते जे ओहो ही कसाई आके ओह कसाई जिहड़ा है जिहड़ा बकरे वढ़दा है मांस वेच, उहदी तां किरत है। सदरां जी दी इही किरत सी, गुरु ग्रंथ साहिब दी बाणी दे विच जिहड़े भगत साहिबान दी बाणी है भगत सदरां जी। जे ओहो ही कसाई आके गुरुद्वारे गुटका फड़ लै ते सारे लोग आखणगे 900 चूहा खा के बिल्ली हज नूं चली, वेखो इन्ने बकरे वढ़न वाला धर्मी बणिया बैठा है। ते आप जिहड़े बकरे गुरुद्वारियां च वड्डे जाणे ओह धर्म हो गए, ਉਹ ਆਪਣੀ ਕਿਰਤ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਆ ਕੇ ਜੇ ਪਾਠ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਏ ਤੇ ਤਾਂ ਵੀ ਚੁਗਦਾ। ਆਪਸ ਤੋਂ ਮੁਨਿਵਰ ਕਰ ਥਾਪੋ, ਕਾ ਕਹੋ ਕਹੋ ਕਸਾਈ, ਫਿਰ ਕਸਾਈ ਕਿਹਨੂੰ ਆਖੋਗੇ, ਫਿਰ ਅਧਰਮੀ ਕੌਣ ਹੋਇਆ। ਬੇਈਮਾਨੀ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ, ਕਤਲ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ, ਤੇ ਫਿਰ ਕਸਾਈ ਤੇ ਅਧਰਮੀ ਕਿਹਨੂੰ ਆਖੋਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਕਿ ਹੋਰ ਹੈ ਕੋਈ। ਮਨ ਕੇ ਅੰਧੇ ਆਪ ਨਾ ਬੁਝੋ, ਕਾਹੇ ਬੁਝਾਵੋ ਭਾਈ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋਇਆਂ, ਪਰ ਮਨ ਦੇ ਅੰਨੇ ਅਗਿਆਨੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜੋ ਕਰ ਰਹੇ ਉਹ ਕੀ ਹੈ। ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਗਲਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਜੇ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਗਲਤ ਹੈ, ਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਸਹੀ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਗਿਆ। ਮਾਇਆ ਕਾਰਨ ਵਿਦਿਆ ਵੇਚੋ, ਜਨਮ ਅਬਿਰਥਾ ਜਾਈ। ਮਾਇਆ ਵਾਸਤੇ ਵਿਦਿਆ ਵੇਚ ਦਿੱਤੀ, ਮਾਇਆ ਵਾਸਤੇ ਧਰਮ ਦੀ ਵਿਦਿਆ ਵੇਚ ਦਿੱਤੀ, ਧਰਮ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ ਮਾਇਆ ਵੀ ਆਹ ਮੰਤਰ ਇੰਨੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦਾ, ਆਹ ਪਾਠ ਇੰਨੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦਾ, ਆਹ ਕਥਾ ਇੰਨੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ। ਜੇ ਕੋਈ ਘੱਟ ਦਏਗਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਹਾਂਗੇ ਜੀ ਆਪਾਂ ਘੱਟ ਲਾਵਾਂਗੇ 15 ਮਿੰਟ, ਜੇ 15 ਮਿੰਟ ਹੋਰ ਲਵਾਉਣੇ ਨੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਹੋਰ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਮਾਇਆ ਕਾਰਨ ਵਿਦਿਆ ਵੇਚੋ, ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਵੇਚਦਾ, ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਵੇਚਦਾ, ਸਾਰੇ ਵੇਚਦੇ। ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਕੀਤਾ, ਪਾਠ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਸੀ, ਅਰਦਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਨੀ ਲੰਮੀ ਅਰਦਾਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਿੰਨੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਸਨ, ਵੇਚਿਆ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹੋਰ ਕੀ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਵੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਵੀ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਪਾਠ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਇਹਨੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਹਦਾ, ਇਹਨੇ ਕਾਰ ਵੱਡੀ ਮੰਗਣੀ ਸੀ, ਘਰ ਵੱਡਾ ਮੰਗਣਾ ਸੀ, ਇਹਨੇ ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੰਗਣੀਆਂ ਸਨ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਪਜੀ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਖੰਡ ਪਾਠ ਕੀਤਾ, ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਵੇਚਣਾ ਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕੀ ਉਹ ਕਿਹਦੇ 'ਚ ਆਉਂਦਾ, ਵੇਚਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਉਂਦਾ। ਮਾਇਆ ਕਾਰਨ ਵਿਦਿਆ ਵੇਚੋ, ਜਨਮ ਅਬਿਰਥਾ ਜਾਈ। ਨਾਰਦ ਬਚਨ ਬਿਆਸ ਕਹਿਤ ਹੈ ਸੁਖ ਕੋ ਪੁੱਛੋ ਜਾਈ। ਤੁਸੀਂ ਧਰਮੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਓ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਧਰਮ ਕਮਾਇਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੇ ਸਮਝਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਓ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਲਾਹ ਲੈ ਲਓ। ਕਹਿ ਕਬੀਰ, ਕਬੀਰ ਜੀ ਆਖਦੇ ਰਾਮੈ ਰਾਮ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਜਪੋ, ਨਾਹੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ ਬੂਡੇ ਭਾਈ, ਹੇ ਭਾਈ ਵਿਕਾਰਾਂ 'ਚ ਡੁੱਬਦੇ ਰਹੋਗੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਬਾਤ ਨੂੰ ਕਮਾਓ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੀ ਗਈ। ਆਖਿਆ ਪੰਡੀਆ ਕਵਨ ਕੁਮਦ ਤੁਮ ਲਾਗੇ, ਬੂਡੋ ਗੇ ਪਰਿਵਾਰ ਸਕਲ ਸਿਉ ਰਾਮ ਨਾ ਜਪੋ ਅਭਾਗੇ। ਕੁਮਤੇ ਨੂੰ ਸੁਮਤੇ ਲੱਗੋ, ਸੁਮਤ ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਸੁਮਤ ਸਾਧੂ ਤੇ ਪਾਈ, ਜਿਹੜੀ ਸੁਮਤ ਗੁਰੂ
अपनी बाणी राही दिंदा है। होईयां भुलां चुकां दी खिमा धन गुरु ग्रंथ साहिब महाराज बख्शण, सभनां दा धन्नवाद। फतेह सांझी करो। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।